दोस्तों एक स्टेटमेंट के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करूँगा। नॉलेज इज़ पावर। जब तक नॉलेज नहीं तब तक कुछ भी नहीं। करोड़पति इंसानों को भी मैंने बिना नॉलेज के उस भारी रकम को यहाँ वहाँ व्यर्थ करते देखा है। तो इस नॉलेज का मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ, इस शब्द का, इस स्टेटमेंट का, क्योंकि देखो 817 जो है उसमें क्या नौबत आ गई ऐसी, जो हाई कोर्ट है उसको बीच में आना पड़ा, स्टे लगानी पड़ी। और दोस्तों जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे, यूनाइट नहीं होंगे, तब तक इंसाफ नहीं हो सकता। इस टाइम ज़रूरत क्या है, नीड ऑफ द आवर क्या है, हम टाइपिंग को रिलीज़ करवाएं। टाइपिंग नहीं रुकनी चाहिए। अगर टाइपिंग रुक रही है तो रिज़ल्ट में बहुत ज़्यादा डिले होगी। अभी आधे से ज़्यादा एस्पिरेंट्स जो हैं वो टाइपिंग्स दे चुके हैं, स्किल्स टेस्ट उनके हो चुके हैं, तो कुछ एक बाकी जो बचे हैं उनकी टाइपिंग कंप्लीट होनी चाहिए। और मुझे लगता है कि 5 सितंबर के आसपास ये क्लियर भी हो जाएगा सारा मसला। टाइपिंग जो है ये क्लियर हो जाएगी, क्योंकि HPSSC जो है वो भी इसी के रिगार्डिंग काम कर रहा है। ये बात अलग है कि हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश जो है वो काफ़ी दिनों से इस केस के बारे में जांच पड़ताल कर रहा है। काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स जुड़ चुके हैं 556 वाले इस केस के साथ। तो उनके न्याय के चक्कर में हज़ारों स्टूडेंट्स जो हैं ये भी परेशान हो रहे हैं। तो आने वाले समय में अगर हम आंदोलन भी करेंगे, प्रोटेस्ट भी करेंगे, अगर अच्छे से करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का यूज़ करके, तब इसका फ़ायदा होगा। सपोज़ करो कि हम 1000 के आसपास स्टूडेंट्स इकट्ठे हो रहे हैं और HPSSC में जाके आंदोलन कर रहे हैं। क्यों आंदोलन कर रहे हैं? कि स्टे ऑर्डर हटाइए। तो क्या आप मुझे बताइए HPSSC उसके बारे में कुछ कर सकता है? ये तो स्टे ऑर्डर्स जो हैं HP हाई कोर्ट के हैं। तो ऐसे में हमारी जिम्मेदारी है कि नॉलेज जो है उसको आप सभी तक पहुंचाएं। अगर कोई गलती मुझसे होती है किसी वीडियो में तो हाथ जोड़ के आपसे क्षमा मांगता हूं। पिछले वीडियो में भी मैंने ये बताया था कि कुछ एक पोस्टें जो हैं ये जोड़ी गई हैं 556 के 817 में। तो काफ़ी सारे अभ्यर्थी जो हैं खफा हैं, और मैं नहीं बोलता कि पूरे के पूरे अभ्यर्थी जो हैं मुझसे खुश होंगे। काफ़ी सारे खफा भी होंगे, आज से नहीं पहले से ही, क्योंकि विचारधाराएं अलग हो सकती हैं, उनकी अलग हो सकती है, मेरी अलग हो सकती है। लेकिन ऐसे में मेरी पूरी जिम्मेदारी है कि वो जो कुछ एक आंकड़े हैं जो मैंने पिछले वीडियो में शेयर कर दिए थे कि हाँ पिछली पोस्टें जो हैं 817 में जोड़ी गई हैं, तो उनको मैं शो करने आया हूँ। बस आप वीडियो को लास्ट तक देखना, और अगर आप स्किप भी करना चाहो वीडियो तो कर सकते हो। लेकिन एक बात ज़रूर यहाँ पे आप मानिए मेरी, जो टाइपिंग टेस्ट है, टाइपिंग स्किल टेस्ट, वो रिलीज़ होना चाहिए। जैसे पहले लगातार हो रहा था, हर डे संडे को छोड़ के जैसे चल रहा था टाइपिंग टेस्ट, वैसे होना चाहिए। और हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश जो है उसको भी इसके ऊपर पूरा विचार करना चाहिए। टाइपिंग टेस्ट जैसे ही कंप्लीट होता है, 1 या 2 या 3 महीने जो भी बीच में मिलेंगे इवैल्यूएशन के लिए या फाइनल रिजल्ट के लिए, उसमें अपनी कार्रवाई वो करते रहें। ठीक है, तो अब हम थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या क्या हिसाब था 556 का। सबसे पहले मैं 556 पर जाऊँगा, फिर मैं 817 पर जाऊँगा, फिर मैं हाई कोर्ट जो है उसके केस के ऊपर जाऊँगा। तो बस धैर्य बनाए रखिए, मैं पूरी कोशिश करता हूँ अपनी तरफ से आपको सही जानकारी मिले। और अगर मैं इस टाइम, वैसे तो मैं जीरो हूँ, पता नहीं कितनी बार बता चुका हूँ, फिर भी थोड़ा बहुत पावरफुल समझता हूँ। तो क्यों? क्योंकि मैं दोस्तों नॉलेज के ऊपर काम करता हूँ, इन्फॉर्मेशन के ऊपर काम करता हूँ। जैसे यहाँ पे 556 जो है इसकी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ आपको। क्या हुआ था, एक टाइम 2016, 17, 18, 19 के आसपास 556 वैकेंसीज़ हमें देखने को मिली थी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ थी 1156। ठीक है, 1156 वेरियस कैटेगरीज़ में डिवाइड की गई थी। लेकिन यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता था, 10+2 होती थी और 1 साल का कंप्यूटर का डिप्लोमा होता था। काफ़ी सारे इंस्टीट्यूशंस जो ब्लैक में काम करते थे, फर्जी डिप्लोमास देते थे। तो हर एक स्टूडेंट को पता नहीं होता कि जहाँ वो कोर्स कर रहे हैं कंप्यूटर का, DCA वगैरह जो भी है, उनका इंस्टीट्यूशन जो है उसको मान्यता प्राप्त है। तो ऐसे चंगुल में आ जाते हैं अभ्यर्थी। ठीक है, वैसे ही हुआ था उस टाइम भी। अब
कमीशन ने या फिर हिमाचल सरकार ने बोला कि ऐसे डिप्लोमास जो है नहीं चलेंगे। तो ऐसे में क्या हुआ, 1156 में से 596 पोस्टें भर ली गई, 560 खाली छोड़ दी गई और बोला कि आप सूटेबल नहीं हो। तो खाली छोड़ी है पोस्टें 560 और इनको नहीं भरा गया। जो स्टूडेंट्स सेलेक्ट हो चुके थे, जिनके डिप्लोमास की वजह से उनको बाहर कर दिया गया, उन्होंने टेस्ट भी क्वालिफाई किया था, फिर भी उन्हें सिलेक्शन नहीं मिली, तो उन्होंने केस किया हाई कोर्ट में। इसके लिए जो HP एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल है उसने भी इन्वॉल्वमेंट की। बाकी हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश तो ऑलरेडी काम कर रहा है इसके ऊपर, अभी भी कर रहा है। तो यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, नंबर्स दिए गए हैं केसेस के, क्या हिसाब किताब है, आगे भी हम इसके बारे में देखने वाले हैं। तो फाइनली ये पोस्टें खाली ही रह गईं और इन पोस्टों को नहीं भरा गया। और जब दोस्तों 817 पोस्ट कोड के तहत वैकेंसीज आई, आगे हम देखने वाले हैं, बस आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। जब तक पूरा मसला आपको समझ नहीं आएगा तब तक प्रोटेस्ट करने का, आंदोलन करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसे में प्रॉब्लम आ सकती है इन फ्यूचर। ये देखो दोस्तों, जिनके डिप्लोमास वगैरह वैलिड थे उनकी सिलेक्शन हो गई और बाकियों ने भले ही टेस्ट क्रैक किया था, उन्हें ज्वाइनिंग नहीं मिली। तो यहाँ पे टोटल 625 कैंडिडेट्स की लिस्ट है। इसमें वेरियस वैकेंसीज़ भरी गई, वेरियस खाली रह गई। तो ये सब कुछ केसेस के बारे में भी दिया गया है कि केस किसका था, कौन जीता, किसका पेंडिंग चल रहा है। इस टाइम जो चल रहा है पेंडिंग वो दूसरे वाला है, ये जो सेकंड है। इसी की वजह से ये पोस्टें 817 वाली जो हैं ये सीज़ हो चुकी हैं, रुक चुकी हैं। हालांकि ऐसा नहीं कि सिर्फ एक या दो एस्पिरेंट्स ही जुड़े हैं 556 के इस केस में, सैकड़ों जुड़ चुके हैं, काफ़ी सारे केसेस हो चुके हैं, काफ़ी सारे एडवोकेट्स हैं। तो ये चीज़ें हैं जो आपको समझ आनी चाहिए थी कि 550 या 600 के आसपास पोस्टें खाली रह गई। तो अब नेक्स्ट देखते हैं 817 का क्या हिसाब था स्टार्टिंग से ही। फिर दोस्तों एक रिक्रूटमेंट आई, एडवर्टाइजमेंट नंबर वगैरह यहाँ पे देख सकते हो आप, मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। 1160 पोस्टें जो हैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की इसमें देखने को मिली। याद रखिए ये जो 1160 पोस्टें हैं सेम इतनी ही लगभग उसमें भी हमें देखने को मिली थी 556 में भी, और इसमें भी इतनी ही मिली लगभग देखने को, कि या 2 या 4 आगे पीछे हो सकती हैं, इसका फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन क्या हुआ, कुछ टाइम बाद ही एक नोटिफिकेशन आई और इसमें वेरियस जो डिपार्टमेंट्स में खाली वैकेंसीज़ थी उन्होंने ब्यौरा दिया HPSSC को कि हाँ यहाँ इस डिपार्टमेंट में पोस्टें खाली हैं, इनको भरा जाए। तो अब हम टोटल की तरफ देखेंगे। टोटल 596 पोस्टें जो हैं ऐड कर ली गई। लगभग 560 पोस्टें जो हैं 556 में खाली थीं और यहाँ भी लगभग इतनी ही भरी गई। 40-50 आगे पीछे हो तो उसका फ़र्क नहीं पड़ता। हालांकि यहाँ पे कहीं भी मेंशन नहीं है कि ये 556 वाली हैं, लेकिन दोस्तों 556 जो पोस्ट कोड वाले एस्पिरेंट्स हैं उन्होंने इसी को बेस बनाया हुआ है कि ओरिजिनल पोस्टें 1160 के आसपास थीं, फिर बाद में 500-600 पोस्टें और ऐड की गई 817 में। तो कहीं ना कहीं ये हमारी ही पोस्टें हैं जो इसमें ऐड कर ली गई। अब हाई कोर्ट क्या बोलता है इसके बारे में, अच्छे से निर्णय लेता है या नहीं लेता है, ये हाई कोर्ट पर डिपेंड करता है। हाई कोर्ट में जजेस बैठे हैं, वेल क्वालिफाइड हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं। अगर आप बोलोगे कि उन्हें नहीं पता इसके बारे में एंड सोन, तो आप बिल्कुल गलत हो। वो अपने हिसाब से सब कुछ सही देख रहे हैं। दोस्तों इंडिया में क्या होता है, अगर एक न्याय अच्छे से ना मिले और काफ़ी सारे लोग जो हैं उन्हें अन्याय मिले तो इंडिया उसको नकारता है, भले ही लेट क्यों ना हो जाए। आप देखते हैं करोड़ों केसेस इसीलिए इंडिया में पेंडिंग है, क्योंकि एक भी अन्याय नहीं देख सकता सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट या फिर जो वेरियस कोर्ट्स हैं इंडिया के। तो ऐसे में जो हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश है वो अच्छे से जांच पड़ताल करेगा, फिर उसके बाद ही फैसला लेगा कि ये जो पोस्टें ऐड की गई थी सरकार के द्वारा, ये क्या 556 वाली हैं या फिर कोई अलग से हैं। अगर 556 वाली होंगी तो जो केसेस चल रहे हैं 556 वाले, कहीं ना कहीं उनकी तरफ ट्विस्ट होगा जो हाई कोर्ट है। अगर ये वहाँ पे प्रूव हो जाएगा कि ये 500 से ज़्यादा पोस्टें जो हैं ये अलग से थीं, 556 वाली नहीं थी, तब
फैसला आएगा 817 के हक में। लेकिन नीड ऑफ द आवर क्या है इस समय, ज़रूरत किस चीज़ की है कि दोस्तों टाइपिंग टेस्ट जो है ये बहाल हो जाए। टाइपिंग टेस्ट नहीं रुकना चाहिए। अगर टाइपिंग टेस्ट रुकता है तो हज़ारों अभ्यर्थियों को इसमें काफ़ी घाटा है। जो बीच में समय मिलेगा इवैल्यूएशन के लिए टाइम मिलता है, 15 मार्क्स इवैल्यूएशन जो होती है, फाइनल रिजल्ट जो होता है उसके लिए बीच में टाइम मिलता है, उसमें अगर ये चीज़ें हो जाएं हाई कोर्ट की या फिर जो भी कार्रवाई है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो फिर HPSSC ने शाम के टाइम में ये जब अपलोड किया था तो ये बिल्कुल गलत था। गलत इसलिए था क्योंकि दोस्तों 2 या 3 दिन पहले ऐसे नोटिफिकेशंस आने चाहिए। जो हज़ारों स्टूडेंट्स ऐसे धक्के खा रहे हैं, काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स जो हैं वो दूर दूर से हमीरपुर आ रहे हैं, पता नहीं कितनी प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ रही हैं रहने के लिए। आज के टाइम में कोविड-19 के टाइम में रहने के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। कोई गारंटी नहीं देता कि हाँ ये जगह सेफ़ है, आप कोविड-19 से बच जाओगे, अपनी जिम्मेदारी होती है। और इतनी प्रॉब्लम्स के बाद भी अगर स्टूडेंट्स एस्पिरेंट्स यहाँ पहुँच रहे हैं, इतना खर्चा करके किन्नौर से पहुँच रहे हैं, कोई सिरमौर से पहुँच रहे हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। ऐसे 5-6 बजे शाम को कोई नोटिफिकेशन अपलोड करके ये समझदारी का काम नहीं है HPSSC के द्वारा। 1 या 2 या 3 दिन पहले ये नोटिफिकेशन आना चाहिए था। और केसेस आप यहाँ पे देख सकते हो, ये सारे के सारे केसेस जो हैं 556 वाले ही हैं। अगर आपको विश्वास नहीं होता है इसके बारे में तो आप हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश की वेबसाइट के ऊपर जाइएगा, वहाँ पे जो सुनवाई है 556 वाली उसको देखिएगा, ये सारी सेम चीज़ें चल रही हैं। तो अब मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसे शब्द रह गए हैं जो मुझे बोलने चाहिए। मैंने अपनी तरफ से सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। ये इसलिए एक्सप्लेन किया मैंने क्योंकि पिछले जो वीडियोस थे उनमें स्टूडेंट्स के ये डाउट्स थे जो खफा है मुझसे कि सर आप ये पोस्टें जो हैं बता रहे थे कि 500-600 के आसपास जो हैं ऐड की गई हैं, तो ये कहाँ से आई हैं और 556 से इसका क्या ताल्लुकात है। ये दोस्तों मेरी कोई भी इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है। ये हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश जो है उसने ये सारी चीज़ें वहाँ पे बता के स्टे ऑर्डर्स लगाए हैं। अब हमारा जो कर्तव्य है सभी का मिलकर कि टाइपिंग टेस्ट जो है उसको बहाल किया जाए। जब तक टाइपिंग टेस्ट शुरू नहीं होगा तब तक ये भर्ती रुकेगी और ज़्यादा डिले होगी। तो टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट होता है, उसके बाद अच्छे से फैसला लिया जाता है। और हाँ दोस्तों एक बात, अगर 1100 से ज़्यादा जो वैकेंसीज़ हैं, जो ओरिजिनल वैकेंसीज़ हैं उनको पहले भर लिया जाता है और बाकी 500 से ज़्यादा जो वैकेंसीज़ हैं उनको रिज़र्व लिस्ट में रखा जाता है। यानी कि टॉप लेवल के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा स्कोर किया है 1100 के आसपास, उनको पहले उठाओ, उनकी ज्वाइनिंग करवाओ और फिर बाद में बाकी जो बच जाते हैं उनके ऊपर विचार करो कि क्या ये 556 की प्रॉब्लम है कोई या फिर जो भी है। जिन्होंने सबसे ज़्यादा मेहनत की है 1100 के आसपास जो भी हैं उनको यहाँ पे इंसाफ मिलना चाहिए। हालांकि मेहनत सब ने की है, अपने अपने लेवल पर सब ने मेहनत की है। किसी ने भी ऐसा नहीं है कि किसी ने कम की है किसी ने ज़्यादा। ऐसा ज़रूर होता है कि किसी ने अलग डायरेक्शन में मेहनत की है, किसी ने अलग डायरेक्शन में, जिसकी डायरेक्शन अच्छी थी उसके ज़्यादा मार्क्स आ गए, जिसकी डायरेक्शन थोड़ी अलग थी उसके कम आए। लेकिन मेहनत सब ने की होती है। लेकिन रिज़ल्ट तो निकालना ही पड़ेगा। अगर बेरोजगारी जो है, अनएम्प्लॉयमेंट जो है हिमाचल में उसे हराना है तो ज्वाइनिंग तो करवानी ही पड़ेगी हज़ारों स्टूडेंट्स की। बाकी कोई भी डाउट्स, क्वायरीज, क्वेश्चंस हो तो ज़रूर बताइएगा व्हाट्सएप करके। जय हिंद, जय हिमाचल।